अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं आपको कोई अनबॉक्सिंग नहीं दिखा रही और ना ही मैं आपको दिखा रही हूँ कोई कुकिंग। कोई आज कुकिंग नहीं हो रही क्योंकि आज हम एंजॉय कर रहे हैं बारिश और कतर में आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। सो अभी हम अपने घर से निकल चुके हैं और जा रहे हैं कॉर्निश की तरफ। सो कॉर्निश में चलते हैं तो आपसे मिलते हैं और आप इधर मिलें रुकैया से, रीम, रहमा और रानिया। रानिया को बहुत शर्म आ रही है। सो वी आर ऑन द वे और ये हमारे घर के पास से हम गुजर रहे हैं। मैं आपको दिखा रही हूँ, बारिश बहुत ज़्यादा है तो आपको इतना क्लियर नज़र नहीं आ रहा होगा। तो जनाब बारिश तकरीबन 1:45 से स्टार्ट हुई हुई है और थोड़ी देर बाद मुसलसल हो रही है। और इस वक्त हम गुजर रहे हैं न्यू सलाता एरिया से। ठीक है, हमारा एरिया जो है वो न्यू सलाता है और काफ़ी लोग इस वक्त रोड पर आ चुके हैं क्योंकि मौसम सभी को एंजॉय करना है। तो जी आप देख रहे हैं कि कतर कैसा है। मैं आपको दिखाती हूँ रुकैया भी साथ साथ जो है अपनी कमेंट्री कर रही हैं। और ये है कतर। सो हम जा रहे हैं और माशाल्लाह आफ्टर लॉन्ग टाइम इतनी अच्छी बारिश हुई, अल्लाह के मजा आ गया। और इस साइड पे अगर आप देख रहे हैं, आपको नजर आ रहा है तो ये है रहमा और रुकैया का स्कूल सुमैया। ये आप देख रहे हैं। मुंतज़ा गार्डन हमारे ऑन द लेफ्ट साइड और सामने आपको ये नजर आ रहा है हॉलीडे विला। और ये जी एक बार फिर हम चल पड़े हैं अपनी मंजिल की तरफ और अपने रास्ते पे है गामजन। और आप देख सकते हैं कि हर कोई इस वक्त जो है जा रहा है। अच्छा खासा रश है वैसे। जी ये आप देख रहे हैं शेख तमीम, शेख हमाद की पिक्चर्स पूरे कतर में हैं, हर जगह आपको नजर आएंगी। तो जी इस वक्त हम काफी करीब आ चुके हैं और थोड़ा सा रास्ता और है और फिर हम होंगे कॉर्निश की तरफ से, कॉर्निश पर सॉरी। और इस वक्त मैं आपको ये दिखाती हूँ हमारे नजर आ रहा है। ये है मेट्रो स्टेशन। ऐसे मेट्रो स्टेशन हमें कतर में ये बहुत नजर आते हैं, जगह नजर आते हैं। और अब हम कॉर्निश के काफी ये कतर में जो पहले एक एयरपोर्ट था, अभी जो न्यू हार्बर एयरपोर्ट है उससे पहले ये वाला एयरपोर्ट था। हम आ गए हैं कॉर्निश पर और ये है कॉर्निश जो कि और इस पर बारिश काफी हो रही है क्योंकि मेरे हाथों पे भी गिर रही है और मोबाइल पर गिर रही है मैंने क्योंकि मेरा आई थिंक आपने सुना भी होगा और देखा भी होगा। तो ऐसी बारिश हमें कतर में बहुत कम देखने को मिलती है। Really, I was scared कि बिजली कहीं ना आ जाए। और ये है जी फ्लैग प्लाजा। यहाँ पर सब कंट्रीज के जो है फ्लैग जो है डिस्प्ले है। और ये है कतर की सबसे बड़ी स्क्रीन। ये फीफा के टाइम पर यहाँ पे इंस्टॉल की गई थी। एंड दिस इज MIA पार्ट, म्यूजियम ऑफ इस्लामिक आर्ट। और आप देख रहे हैं कि कतर का कॉर्निश कितना खूबसूरत है, कितना ब्यूटीफुल है। और ऊपर से ये मौसम तो यानी लुत्फ दुबाला हो जाता है, मज़ा ही आ जाता है।
सुबह भाई बादल, और मेरे मियाँ को मेरे पर बहुत ही गुस्सा आ रहा होगा इस वक्त क्योंकि उनका मोबाइल ढीला हो गया। इस तरफ हमारे लेफ्ट में सुबाकिफ है, ये कतर का ओल्ड ट्रेडिशनल बाजार है और इट इज़ ऑसम, इसकी अपनी एक लाइफ है। और सामने जो है क्या है, दीवाने अमीर। हाँ जी, ये है जी शेख वाइट पैलेस। वाइट पैलेस है ये। तो जब मैं कतर फर्स्ट टाइम आई थी तो मैं इस जगह आई थी और यहाँ से एक चक्कर लगाया था और पहली दफ़ा मैंने समंदर देखा था। इट वॉज न्यू फॉर मी। तो ये एक जो है कतर की मेमोरी है मेरे साथ, जो हमेशा याद रहेगी कि पहली दफ़ा मैंने कॉर्निश पर इस तरीके से समंदर देखा था। और ये मैं आपको इस तरफ से दिखाती हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये बोट्स लाइट रहेंगे, आप नेक्स्ट टाइम दिखा दूँगी। और ये है कि क्लॉक जो कतर के टाइम में, कतर के ऑलमोस्ट सॉरी फीफा के टाइम में यहाँ पे इंस्टॉल की गई थी और ऑलमोस्ट 1 ईयर बिफोर इंस्टॉल की गई थी। तो यहाँ पर ये जो आप पोल्स देख रहे हैं, यहाँ पे डिफरेंट कंट्रीज के जो फ्लैग्स थे वो लगाए गए थे और जब कोई कंट्री आउट होती थी तो उसका फ्लैग यहाँ से रिमूव कर दिया जाता था। और समुद्र आप देख सकते हैं खूब जोरों शोर से ठाठे मार रहा है और कैसा समुद्र है भाई, देखिए जरा आप करीब से देख रहे हैं आप। और ये लोगो फीफा का एक आपको नजर आ रहा होगा, ये सेंटर में मैं जरा आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाती हूँ। ये नजर आ रहा है आपको, ये है जी कतर। और उस तरफ रश चेक करें आप, सब लोग बाहर निकल गए हैं एंजॉय करने के लिए, क्योंकि हमने कतर में ये मौसम बहुत महीनों के बाद देखा। समुद्र चेक करें जी, ठाठे मार रहा है, बाहर आने को हो रहा है। चेक करें जी, समुद्र चेक करें, वो देखिए, वो देखिए। हमारा पूरा करने का था यहाँ पर, लेकिन तो उतनी तरीके नहीं उतरेंगे। काफी लोग उतरे हुए हैं, मतलब बिहार के लोग एंजॉय कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा मौसम कोई हाथ से नहीं जाने देता। तकरीबन बोट्स में पीछे चेक करें कि क्या मस्त बादल है। एक मिनट। और ये है पोस्ट ऑफिस। तो जी अब हम बिल्कुल जो है ना कॉर्निश के जो है इस वक्त स्काईलाइन के एंड पे आ गए हैं। और ये कतर की जो हिस्ट्री में शेराटन आता है, ये उन बिल्डिंग्स में से है। शुरू में से एक बिल्डिंग यहाँ पे सिर्फ होती थी और कुछ नहीं होता था। हाँ जी, एक ही सुन ले जी, ये बताएंगे आपको, बताएं। हाँ जी, तो कुछ नहीं होता था और आप देख रहे हैं बार बार जो है ना लाइटनिंग जो है हो रही है और बिजली जो है चमक रही है, कड़क रही है। और जनाब बड़ा ही जबरदस्त लग रहा है, मजा आ गया। ऐसा मौसम तो बहुत देर बाद देखा और इंजॉय किया। तो इस वक्त हम जो है शेराटन के करीब करीब जा रहे हैं। क्या? हाँ जी, और वो फीफा का जो लोगो है आपको नजर आ रहा होगा, फीफा वर्ल्ड कप 2022। और ये दो हैं यहाँ पे, ये बोर्ड्स आपको नजर आ रही होंगी यार, जबरदस्त। और इतनी ग्रीनरी और ये तो, और ये पिजन्स देखे आपने, आई होप देखे होंगे। और वो लाइव आपको सामने नजर आ रहा होगा। मैं अभी हम उसके करीब ही जा रहे हैं तो आपको दिखाते हैं। ये देखिए, गाड़ी होने लगी है पार्क और अब हम उतरने लगे हैं। तो जी ये है कतर।
देख रहे हो कि कॉर्निश है। उसने प्यारा लग रहा है और कितना ही खूबसूरत लग रहा है। ये स्टार्ट कर फिर बैटरी लो हो जाएगी। हाँ तो जी हम जा रहे हैं समंदर की तरफ और ये हम आ गए हैं कॉर्निश पर। मैं आपको पीछे घूम के और मुड़ के दिखाती हूँ। और ये आपको सॉन्ग्स भी सुनाई दे रहे होंगे। अच्छा जी ये देखें समंदर जो ठाठे मारने शुरू हो गया है और हल्की हल्की बारिश भी हो रही है। हाँ जी वो देखें करीब से ये आपको नजर आ रहा है एरोप्लेन जा रहा है और ये मेरी फिंगर के बिल्कुल ऊपर और हमें साथ साथ अपनी फिंगर जो है मूव कर रहे हो। ये एरोप्लेन है और ये देखिए लोग जो है लॉन्च में सारे बैठ रहे हैं और इसको एंजॉय कर रहे हैं। हल्की हल्की बारिश हो रही है। हाँ और ये रुपया ना इसका मूड बहुत खराब है क्योंकि ये कह रही है कि इसको स्विंग्स पे जाना है। देखिए जी ये बारिश के कतरे देख रहे हैं आप, कितने बड़े बड़े कतरे हैं माशाल्लाह से और बारिश जो है तेज होने वाली है। और कहाँ जी प्लेन? अच्छा प्लेन ये एक और प्लेन जा रहा है। आपको इसकी भी एक स्टोरी ये बताती हूँ कि जब मेरी शादी हुई और हम शुरू में मैं यहाँ आई मेरे हस्बैंड ऑलरेडी है। जब मैं यहाँ आई तो हम समंदर के किनारे बैठ के बहुत जहाज देखा करते थे और हर मिनट में पता नहीं कितने जहाज आते थे और हम कहते थे वो एक जहाज आ रहा है वो एक जहाज आ रहा है। हाँ जी भी बच्चे इंजॉय कर रहे हैं। ये डरके मारे रौनक शुरू हो गई है कि बारिश हो रही है, बादल गरज रहे हैं और बिजली भी चमक रही है। तो ये इंजॉय कर रहे हैं। वो ढील भी करी बड़ी स्पीड से। बारिश माशाल्लाह तेज होगी तकरीबन थोड़ी सी। वो हाथ देख रहे हैं आप, ये जो है ना ये भी कोई फीफा के टाइम में यहाँ पे जो है लगाया गया था और ये बहुत कम कंट्रीज के पास है ये सबके लिए। ये है पीस के लिए, ठीक है। और अब हमने पानी बारिश क्योंकि नहीं रुक रही, हम काफी देर से यहाँ पे खड़े हैं और अब हमने सोचा है कि हम इस बारिश में से ही निकल जाएं ताकि हम गाड़ी में पहुंचे। ये रुकैया और रहमा अपने बाबा के साथ निकल गई हैं और रीम और मैं जाने लगे। चलो रीम चलो।
और ये भी नहीं। चलो जी, ये देखें बहुत ज्यादा गीले हो चुके हैं सब लोग। और आई नो, और अब सब कुछ गीला हो चुका। और हमारे जो है शदीद गिला सिर्फ एक रानिया जो है ना वो गीली नहीं हुई क्योंकि वो बाहर नहीं गई थी और हम सब गई थे। और आप बाहर पानी देख सकते हैं, ये पानी जो खड़ा है मैं आपको दिखाती हूँ, ये कितना ज़्यादा पानी आ गया रोड पे। सो ये आप कतर में बारिश देख सकते हैं, मैंने आपको पूरी बारिश दिखाई है कि क्या हाल हो गया। और हम सोच रहे थे हम कहीं खाने पीने भी कुछ जाएंगे, लेकिन मुझे नहीं लगा हम कहीं भी जा सकेंगे, तो हम घर ही जाएंगे सीधे, क्योंकि हम सबके हालात अच्छे नहीं है, हम सबके शूज़ में पानी घुस चुका है, हर चीज़ गीली हो चुकी है। और ये जी ये दोहा की जो बस है टूरिज्म की, ये आपको पूरा सिटी दिखाती है। और ये जो है और जी ये शेराटन होटल का करीब से लुक। और जी ये पूरी सड़क, यहाँ पे लोग जो हैं ऐसे मौसम में ये पीते हैं और खाते हैं, लेकिन किसके लिए बंद है शायद। रश चेक करें जी, रश देखें और बारिश में। बारिश आप देख सकते हो बहुत ज़बरदस्त हो रही है, काफ़ी तेज़ हो रही है। और फिर हम जो है एफएक्ट सुन रहे हैं, ठीक है। और बस कुछ नज़र नहीं आ रहा, आपके सामने है, विजिबिलिटी बहुत कम है, बहुत लिमिटेड विजिबिलिटी है, कुछ नज़र आगे नहीं आ रहा है। ऐसे उस साइड पे आप देख सकते हैं कितना रश है और उतना ही रश इस साइड पे। एक तो ये टाइम भी कुछ ऐसा हो गया था कि ऑफिस के ऑफ होने का टाइम था और उसके बाद से मौसम ऐसा, तो बस हर कोई बाहर है। पानी आप चेक कर सकते हैं, पानी अगर आपको नज़र आ रहा हो, मेरे पास नहीं आ रहा होगा, लेकिन फिर भी अगर आ रहा है तो बहुत ज़्यादा पानी है। इस तरफ से देखें बहुत ज़्यादा पानी है। और ये कतर का पोस्ट ऑफिस है, ठीक है, ये कतर का पोस्ट ऑफिस है जो मैंने आपको भी दिखा दिया। तो ये आप ये देख सकते हो कि कितनी बड़ी सी बेल है। ये बेल तो जो है समंदर के बगैर ही नहा रही है, पानी में है ये। ये है जी अलविदा पार्क। ये रेडियो वालों के ना मैंने सारे अपने सॉन्ग्स देख रहे हैं ना, वो रिलेटेड टू बारिश, बादल, मौसम, ऐसे सॉन्ग्स लग रहे हैं। वैसे जब ये कतर का नेशनल डे होता है तो उस टाइम जो भी यहाँ के रॉयल फैमिली है और जो बड़े रैंक वाले लोग जो हैं वो यहाँ पर आकर बैठते हैं सामने और फिर इसका रोड के ऊपर जो है परेड, ठीक है, ये नेशनल डे पे इस तरीके से होता है। अब बारिश थोड़ी कम हुई है, कुछ कमी है बिल्कुल नहीं होगी, लेकिन ये है कि थोड़ी कुछ कम हुई है तो विजिबिलिटी कुछ हुई है, वरना बिल्कुल कुछ नजर नहीं आ रहा था आगे ना, तो ज़्यादा बिल्कुल कुछ नजर नहीं आ रहा था। ये पानी आप देखो रोड पे कितना पानी है ना, पानी उठा देखिए चकता है। आप देख सकते हैं रेडियो वाले और बारिश और ये मौसम तो मजा नहीं आ जाता। सही बताऊं तो इस वक्त किसी यूरोप से कम नहीं लग रहा, ऐसा लगता है कि हम तो किसी यूरोप में फिर रहे हैं और मजा आ गया, जी मजा आ गया। आज अभी तक हमने कुछ खाया नहीं है, घर पे खाया था, बाहर नहीं कुछ खाया क्योंकि बारिश बहुत तेज है और अभी तक हम कहीं नहीं पहुंचे। और ये देखिए जी हमारा व्हाइट पैलेस करीब से। आप बताइए जी आप कौन सा गाना सुनेंगे, शायद आपकी पसंद का गाना ये चला दें। ये सामने है फरार।
है सुबवाकिफ, ये सुबवाकिफ का पार्क है, ठीक है। और ये सिपाती है नीचे की तरफ। और अभी सब कुछ धुल गया, इतना साफ साफ, इतना अच्छा लग रहा है, मजा ही आ गया। और सब कुछ पूरी लग रहा है। और जी ये है कतर का नेशनल म्यूजियम। ये कि हमने उस साइड से शुरू की थी वीडियो में, ये रह गया था। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कतर का नेशनल म्यूजियम, ठीक है। तो आपको मैंने आज का कतर का कॉटेज का पूरा टूर करा दिया है। अभी सब कुछ कतर में रहेंगे, हमें पीछे का कतर दिखा दिया है, कभी कतर नहीं दिखाया था, मैंने आपको कतर दिखा दिया। और ये जी सूरज निकल रहा है बादलों में से। अभी हमारा दिल्ली था बारिश, इसलिए 3 महीने के बादल रुके। तो जी ये जो ब्रिज आपको नजर आ रहा है, ये जाता है लेफ्ट साइड से न्यू एयरपोर्ट की तरफ, और राइट साइड से सुबवाकिफ की तरफ जाता है, ठीक है। और ये रास्ता जा रहा है, जो आपको सामने रास्ता नजर आ रहा है, हमारे घर की तरफ जा रहा है, यानी हम सीधे जाएंगे और फिर घर ही जाएंगे, क्योंकि बहुत ही हो चुके हैं। तो देखिए मैं आपको जो है रेडियो वाले के साथ साथ लाइव सुना रही हूँ। यहाँ की ट्रैफिक पुलिस है, कितनी ऑनेस्टली इस मौसम में भी अपनी ड्यूटी परफॉर्म कर रही है। क्या कर रहा है भाई? और ये जी हम जा रहे हैं मतार की तरफ, ठीक है। मतार मीन्स ओल्ड एयरपोर्ट, ये एरिया है, यहाँ पर भी ओल्ड एयरपोर्ट था, और हम अब उस साइड पे जा रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपको दिखाती हूँ इस तरफ से, रेलवे का ऑफिस है यहाँ पर। और ये जो है, ये आप पानी देख सकते हैं कि इतना ज़्यादा पानी है, यानी पूरा गाड़ी पर आ रहा है। मैं एक बार डर गई थी कि ये क्या हो गया, और ये क्या हुआ है मुझे नहीं पता चला। और ये जो है आप उस तरफ देखिए, अंदर तो आपको सूरज नजर आएगा, ये देखिए। और ये हम आगे हैं, सुजुकी का शोरूम है ये, ठीक है। और ये तहसील इसके साथ। तो जी आज तो मैंने आपको तो आधा कतर घुमा डाला होगा। हाँ भाई, 2 बार घुमा डाला, यानी आई मीन। और ये है आशियाना, 40 रियाल का बुफे मिलता है यहाँ पर, किसी ने कहा था। इन्फॉर्मेशन अपडेट नहीं है। तो जी हम आ गए हैं पिज़्ज़ा हट, ठीक है। पिज़्ज़ा हट आ गए हैं, और से आ जाएंगे और हमारे लिए कुछ ले आएंगे। ये क्या आया है हम देखते हैं। और ये आया है दिस, और अब हम इसको एंजॉय करेंगे और बच्चों को देते हैं। ये लो जी, आओ। तो जी अब हैं हम क्या कहते हैं, इसके ऊपर लुलू की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। ये ओल्ड एयरपोर्ट एरिया, और अभी हम जा रहे हैं लुलू की साइड पर। जी ये हम जा रहे हैं। सामने आपको ग्रीन लाइट्स नजर आ रही है, वो लुलू का बोर्ड है। हाइपर मार्केट, ये मुझे ऑफर लगी है यहाँ पर 10-20 की ऑफर लगी हुई है, अगर आपको कुछ खरीदना हो तो आ जाए। तो जी ये हमारे घर के पास हम आ चुके हैं, ठीक है। थोड़ा सा और आगे जाएंगे तो हमारा घर आ जाएगा। और ये जो आपको सामने जो घर नजर आ रहा है, इसके बिल्कुल बैक पे हमारा घर है, बट डेफिनेटली हमें उठ के थ्रू जाना पड़ेगा, कर सकते हैं। और ये इस तरफ जो है ना, दिखा नहीं सकती, खैर ये जो है, तो यहाँ से हम राइट टर्न कर लेंगे। तो यहाँ गाड़ी दिख रही है, ये जा रही है, तो पीछे बोलेंगे। और जनाब हम ऑलमोस्ट अपने घर आ चुके हैं, बादल अभी भी काफ़ी हैं, और ये हम आ गए हैं घर के बच्चों पर ही। और यहाँ पर जी आप पानी देख सकते हैं कि घर के बाद कितना ज़्यादा पानी जमा हो रखा है, ये आप देख रहे हैं। तो जी पाकिस्तान में खाली ऐसे नहीं होता, यहाँ पर भी हो जाता है, ठीक है। तो
आपसे मिलते हैं फिर इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट व्लॉग में। तो टेक केयर, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।